Hello friends, last lecture we have discussed some basic concept of science. Today we are going to start next topics, that is redox reaction. आज जो आपको टॉपिक देखना है कौन सा redox reaction. First of all, give the heading redox reaction. First, we will discuss introductions of redox reaction. In simple approach of the reactant is converted into product. It's called chemical reaction. Simple approach of the reaction, reactant is a converted into product, is known as उसे क्या कहते हैं chemical reaction कहते हैं. Depending on the natures and types of the reactants or product is a involved. The chemical reaction is classified into the different types. Chemical reaction के टाइप एक किसके ऊपर बेस है depending on the natures and types of the reactant or product is involved in the reaction. The chemical reaction is classified into the different types. The first type of the chemical reaction. Acid base reaction. What is my acid base reaction? Those are reaction in which acid is a react with a base to form salt and water is known as acid base reaction. What is my acid base reaction? Those are reaction in which acid is a react with the base to form salt and water is known as a acid base reaction. This reaction is also known as a neutralization reaction. Acid base reaction is also known as a उसे कौन सी reaction कहा जाता है neutralization reaction. For example, NaOH प्लस HCl ये एसिड है किसके साथ रिएक्ट हो रहा है बेस के साथ एंड टू फॉर्म सॉल्ट NaCl प्लस H2O देयरफॉर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज एसिड बेस रिएक्शन या दैट रिएक्शन इज आल्सो नोन एज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. सेकंड टाइप ऑफ द रिएक्शन precipitation reaction. कौन सी reaction? Precipitation reaction. What is my precipitation reaction? Precipitation reaction किसे कहते हैं? Those are reaction in which reactant react to each others to form product. In the form of the precipitate, and that precipitate is insoluble. That reaction is known as a precipitation reaction. What is my precipitation reaction? Those are reaction in which reactant is react to each other to form product in the form of the precipitate, and that precipitate is insoluble. This reaction is known as a precipitation reaction. For example, silver nitrate is a react with the sodium chlorides to form AgCl precipitate plus NaNO3. Okay? फिर यहाँ पे AgCl form हो गया वो AgCl अभी वो कैसा रहेगा insoluble रहेगा. Therefore, that reaction is known as a precipitation reaction. Third one is a complexometric reaction.
कौन सी रिएक्शन? कॉम्प्लेक्स को मेट्रिक रिएक्शन किसे कहते हैं? व्हाट इज माय कॉम्प्लेक्स को मेट्रिक रिएक्शन? दोज रिएक्शन इन विच रिएक्टेंट इज अ रिएक्ट टू इच अदर्स टू फॉर्म प्रोडक्ट इन द फॉर्म ऑफ द कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट. जो फॉर्म होता है कौन से फॉर्म में? कॉम्प्लेक्स फॉर्म में. इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं? कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक रिएक्शन. व्हाट इज माय कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक रिएक्शन? दोज रिएक्शन इन विच रिएक्टेंट इज अ रिएक्ट टू इच अदर टू फॉर्म प्रोडक्ट इन द फॉर्म ऑफ द कॉम्प्लेक्स इज कॉल्ड कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक रिएक्शन. फॉर एग्जाम्पल, कॉपर सल्फेट प्लस 4NH3 इट गिव्स CuNH3 taken for SO4. ओके, अभी ये जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो गया टेट्रा अमोमाइन कॉपर सल्फेट, therefore that is the example of the what? कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक रिएक्शन. नेक्स्ट टाइप ऑफ द रिएक्शन, रेडॉक्स रिएक्शन. व्हाट इज माय रेडॉक्स रिएक्शन? Those reaction in which involved one substance is oxidizing agent and another one is a reducing agent is known as a, उसे क्या कहते हैं? redox reaction कहते हैं. What is my redox reaction? Those reaction is involved the oxidizing agent and reducing agent is known as a redox reaction. For example, कॉपर सल्फेट प्लस जिंक इट गिव्स जिंक सल्फेट प्लस व्हाट? कॉपर. अभी यहाँ पे कॉपर सल्फेट इज अ व्हाट? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एंड जिंक इज अ व्हाट? रिड्यूसिंग एजेंट. इसकी वजह से दिस इज अ एग्जांपल ऑफ द रेडॉक्स रिएक्शन. जिस दोज रिएक्शन इज इन्वॉल्व दी बोथ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एंड रिड्यूसिंग एजेंट, that type of the reaction is known as a redox reaction. Therefore, in this chapter, we will study only redox reaction. Okay? फिर यहाँ पे डिटेल आपको स्टडी करना है redox reaction का. Now, first of all, we will discuss concept of oxidation and reduction. Basic concept of oxidation and reduction. Give the heading. Basic concept of oxidation and reduction के पहले basic concept देखेंगे. Basic concept of oxidations and reduction. First of all, old or classical definition of first oxidation. सबसे पहले किसकी डेफिनेशन देखेंगे? ऑक्सीडेशन की. ओल्ड और क्लासिकल डेफिनेशन. फर्स्ट वन इज ऑक्सीडेशन. व्हाट इज माय ऑक्सीडेशन? द एडिशन ऑफ ऑक्सीजन जिसमें किसकी एडिशन की जाती है? ऑक्सीजन की, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, 2ZN plus O2 it gives 2ZNO. Second example, 2 copper plus O2 it gives 2CuO. Third example, copper plus O2 it gives CO2. Okay, this is an example of the oxidation. Second definition, addition of electronegative elements.
जिसमें किसकी एडिशन की जाती है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट की, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल Zn प्लस Cl2 इट गिव ZnCl2, Mg मैग्नीशियम प्लस Cl2 इट गिव्स MgCl2, Zn प्लस S इट गिव्स ZnS। ओके, यहाँ पे पूरे मैंने इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट ऐड किए हैं, therefore that is example of the what, oxidation। next definition, third one is remole of hydrogen, जिसमें से किसको रिमोल किया जाता, हाइड्रोजन को, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल 2HCl प्लस H2O2 इट गिव्स 2H2O प्लस Cl2। ओके, दिस इज एग्जाम्पल, यहां से हाइड्रोजन को निकाला है, देयरफॉर That is a example of the, किसका example है, oxidation का example है। H2S plus Cl2 it gives 2HCl plus S। okay, यहां से भी hydrogen को निकाला है, therefore that is a example of the, किसका example है, oxidation, removal of hydrogen। नेक्स्ट वन इज अ रिमोल ऑफ इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट्स, जिसमें से किसको निकाला जाता है, इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल 2KbR प्लस H2O2 इट गिव्स 2KOH प्लस Br2। नेक्स्ट 2Ki प्लस Cl2 इट गिव्स 2KCl प्लस I2। यहाँ पे इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट को रिमोल किया है, देयरफॉर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज ऑक्सीडेशन। व्हाट इज माय ऑक्सीडेशन, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट्स, थर्ड वन इज अ रिमोल ऑफ हाइड्रोजन, एंड लास्ट वन इज अ रिमोल ऑफ द इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट। दिस इज द ऑल ओल्ड डेफिनेशन ऑफ द ऑक्सीडेशन। ये पूरे के पूरे किसके डेफिनेशन, ऑक्सीडेशन के डेफिनेशन है। नेक्स्ट टर्म दैट इज रिडक्शन। अभी यहाँ पे आपको देखना है रिडक्शन किसे कहते हैं, विच आर द ओल्ड डेफिनेशन ऑफ द रिडक्शन। रिडक्शन मीन्स एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, जिसमें किसकी एडिशन की जाती है, हाइड्रोजन की, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल दैट इज द H2 plus Cl2 it gives 2HCl। okay, that reaction is known as, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहा जाता है। सेकंड एग्जाम्पल इज द 2Na plus what H2, यहाँ पे किसके एडिशन, हाइड्रोजन के एडिशन कर रहे, 2NaH। okay, this is the example of the किसके रिडक्शन, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, जिसमें किसके एडिशन की जाता, हाइड्रोजन की, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं। सेकंड डेफिनेशन, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट, जिसमें किसकी एडिशन की जाती, इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट की,
इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं। देखिए फॉर एग्जाम्पल टू एफ सी एल थ्री प्लस एफ इट गिव्स थ्री एफ सी एल टू, ओके दैट इज अ, फिर यहाँ पे किसकी एडिशन की, एफ की, therefore that is rare, that reaction is known as a reduction. Second example is a 2Na plus Cl2. अभी क्लोरीन में सोडियम के एडिशन करेंगे 2NaCl, जहां पे भी इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट की एडिशन की जाती है that reaction is known as, उसे क्या कहते हैं, reduction कहते हैं. Third one is a removal of ऑक्सीजन, जिसमें किसको रिमूव किया जाता है, ऑक्सीजन को, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड प्लस एच टू इट गिव जेड एन प्लस एच टू, देखो यहां से ऑक्सीजन को रिमूव किया है, देयर फॉर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज अ रिडक्शन. नेक्स्ट एग्जाम्पल कॉपर ऑक्साइड प्लस कार्बन इट गिव्स कॉपर प्लस कार्बन मोनोऑक्साइड, यहाँ पे भी ऑक्सीजन को निकाला है, देयरफॉर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं. नेक्स्ट डेफिनेशन रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट्स, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, जिसमें से किसको निकाला जाता है इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, इज नोन एज, उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं. देखिए फॉर एग्जाम्पल दैट इज द ए एल सी एल थ्री प्लस थ्री एन ई, फिर यहां पे इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, उसको निकालेंगे दैट इज अ 3NaCl प्लस Al, यहां से एल्यूमिनियम क्लोराइड में से ये इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट को निकाला है, देयरफॉर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज अ रिडक्शन. अनदर एग्जांपल इज अ सेकंड एग्जांपल 2HgCl2 इट गिव्स Hg2Cl2 प्लस व्हाट क्लोरीन, यहाँ पे क्लोरीन 4 है, 2 2 4, फिर यहाँ से दो क्लोरीन निकाले, दे आर फोर दैट इज दैट रिएक्शन इज नोन एज अ रिडक्शन. व्हाट इज माय रिडक्शन, एडिशन ऑफ द हाइड्रोजन, एडिशन ऑफ द इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट्स, थर्ड वन इज अ रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन एंड लास्ट वन इज अ रिमूवल ऑफ द इलेक्ट्रो निगेटिव एलिमेंट. दिस इज द ओल्ड डेफिनेशन ऑफ द ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, दैट इज अ बेसिक कंसेप्ट ऑफ द ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, ओनली वी विल डिस्कस, दैट इज द ओल्ड डेफिनेशन ऑफ द ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन. ओके, गुड डे.